वीडियो क्लिप बना रहा हूँ ताकि उसको दिखा दे कितनी मुश्किल में जाके लेके आया हूँ। पूरा बारिश हो रही है, पूरे भीगा हुआ, शीशे से बाहर भी नहीं दिखाई दे रहा कुछ। लाइट चल रही है। वाइपर चलाना पड़ रहा है, तो शीशे पे काम कर रहा है। बहुत पानी है शीशे पे। ठंड भी बहुत है आज। उधर से जाएगा ना? किधर से भी जाओ, उधर लेडीज मार्केट में जाना है। अच्छा अच्छा, पार्किंग है ना उधर, हाँ। उसके उधर और एक बैंक है उधर, अल राजी बैंक है, समझ गए? ऐसा बारिश में गाड़ी चलाना बहुत रिस्क है। सही बात। आपका बारे में बोला इसलिए मैं आया, नहीं तो नहीं आएगा। साइकिल बोला है, शुक्रिया, इसलिए मैं आया। जैसा बारिश में बहुत रिस्क से गाड़ी चलाना। हाँ, गाड़ी शीशा में कुछ नजर नहीं आता है। सही बात है। कोई फट करके आएगा, कुछ करेगा। हाँ।